हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन रोहट्टा जौनपुर। आज हम लोग र्यूमेक्स क्रिस 30 या 200 खांसी की सूखी खांसी ठंडी हवा से बढ़ने लगे। हवा का झोंका ठंडी हवा से नॉर्थ ईस्टर्ली कोल्ड विंड से ठंडक के वजह से सूखी खांसी आती है तथा यह खांसी ठंडी हवा लगने से और भी बढ़ जाती। ठंडी हवा से स्वयं को बचाने के लिए रोगी को मुख पर कपड़ा लपेटे रहता है और ऐसा करने में उसे आराम महसूस होता है। रोगी को भूरे रंग के दस्त लगते हैं जो सुबह के समय और भी बढ़ जाते हैं। रोगी जब रात को सोने के समय अपने कपड़े बदलता है तो उसके शरीर की त्वचा में बहुत अधिक खुजली शुरू हो जाती। इस दवा की सबसे अधिक क्रिया शरीर के तीनों स्थानों त्वचा, आंत और श्वसन संस्थान पर प्रकट होती है। लक्षण सूखी, लगातार थका देने वाली तेज खांसी, खांसी में बहुत कम बलगम निकलना, बोलने पर तथा ठंडी हवा लगने पर खांसी बढ़ जाना। डनाम के अनुसार स्वर यंत्र और कंठनली की श्लेष्मिक झिल्ली पर इस दवा की क्रिया का इतना अधिक असर होता है जितना अन्य किसी दवा का नहीं होता है। रोगी सोने के समय गर्म कपड़े से अपना सिर ढांप लेता है ताकि उसकी श्लेष्मिक झिल्लियों में ठंडी हवा न लगे। श्लेष्मिक झिल्लियों में ठंडी हवा लगते ही उसकी खांसी उखड़ जाती। स्पांजिया 30 या 200 और फास्फोरस 30 या 200 में भी हवा लगते ही उसकी खांसी बढ़ जाती है, परंतु र्यूमेक्स में यह लक्षण सबसे अधिक मुखर रहता है। नाइट्रम कार्ब 200 और ब्राइनिया 200 में इसका विपरीत लक्षण अधिक मुखर रहता है। नाइट्रम कार्ब 200 और ब्राइनिया 200 इसका विपरीत लक्षण मुखर रहता है। बाएं स्तन की तरफ वाले फेफड़े में भीतर से सुई चुभने जैसी अनुभूति होने पर भी यह औषधि बहुत कारगर सिद्ध हुई है। नाइट्रम सल्फ 200 देने से लाभ होता है। र्यूमेक्स में दस्त के जो लक्षण हैं वे बहुत हद तक नाइट्रम सल्फ 200, सल्फर 200, पोडोफाइलम 200 के अतिसार के लक्षणों से मिलते हैं। ये दस्त प्रायः प्रातः लगते हैं और भूरे रंग के होते हैं। इन्हीं के साथ खांसी की शिकायत भी रहती। त्वचा पर भी एक प्रकार के दाने निकल आते हैं जिनमें बहुत खुजली उठती। देखने में ये दाने साधारण पित्ती की तरह या जल भरे दानों या छालों की तरह नज़र आते हैं। कपड़े उतारने के समय बदन में खुजली दौड़ने का जो लक्षण इसमें है वह नाइट्रम सल्फ 200 और ओलियंडर 200 में भी पाया जाता है, लेकिन नाइट्रम सल्फ में यह लक्षण मलेरिया या पीलिया रोग के लक्षणों के साथ मिलकर प्रकट होता है। यदि रोगी को इस प्रकार की तेज खुजली सताए जो सारे शरीर में महसूस हो रही तथा गर्मी से, विशेषकर बिस्तर की गर्मी से खुजली और अधिक बढ़ जाए तो मर्क्यूरियस सॉल्युबलिस या प्रोटो आयोडाइड
बर्क प्रोटोआयोडाइड 1000 या 10,000 नंबर का भी इस्तेमाल किया जा सकता है या 200। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।